हुआ देखी हमर नाम लिखल पाँचों के बंटवारा होल हमर गौरव के हिस्सा में। तो देखी लिखल है माँ करुणा देवी का हिस्से का जमीन का विवरण। देखी तोरा जकरा में घुसल को है 300 खाता आ खसरा 1101 डिसमिल 3 आए और बाद में इतना गंज पर देख रही हैं। उत्तर में झा जी का मकान, दक्षिण में सड़क, पूरब में प्रेम सिंह, पश्चिम में शशिकांत सिंह। आ देखी साइन किल के विपिन बिहारी सिंह और शशिकांत सिंह देख रही हैं। आ प्रिंस के हिस्सा मिल है प्रिंस कुमार वास्ते शशिकांत सिंह। आ फिर दूसरा हमर बेटा सबके देखी साइन है एमा। आ सब मिल के ओकर हिस्सा हमर बेटवा के पाँचों में बटले है। आ देखिए एकर बहनों बहन सब साइन किया है। सब आया था गवाह में लड़े ले कि ओकरा देही हिस्सा तो हमन ही फिर बाद में गवाह रहो। ई बदमाशी नहीं करता, झगड़ा नहीं करता, लड़ाई नहीं करता। आ देखिए यहाँ लिखल भी है बुआ देखी सबके बटले है से हमर बेटवा में चोटाई मुँह से बोलता है हमर कागज है सब। कौन वकीलवा करा देखिए यहाँ लिख दल के भी यह है कि अपने अपने हिस्से की जमीन में कोई भी पत्रकार नहीं जना हो किया मतलब। देखिए की लिखल है यह है कि अपने अपने हिस्से की जमीन में कोई भी पक्षकार को किसी दूसरे पक्षकार का नोक झोंक या कोई झंझट नहीं करना होगा। सभी पक्षकार शांतिपूर्ण अपने अपने देखें न हिस्से की ज़मीन पर दाखिल होंगे। देखी के गलती में है 420 एकरा पर होते देखी सबके बटले है। देखी हमारे गौरव जी के देखी सबके बटले से सबके देखी खल अंतिम में यहाँ साइन कल के है यहाँ सब मिल के आ यहाँ देखी यहाँ हमरा बटले मिलले हल से देखी जकरा में तोरा घुसल को आ देखी सब साइन किल के देखे ही ना। आ गवाह में भी है साला बहनों बहन कि आज के बाद ही गलती नहीं करता हैं और करतो तो हमन ही भागी ही।